वेंटिलेटर की सेटिंग्स मेरे तरीके से सिखाता हूँ। वेंटिलेटर पे इंसान आमतौर पर दो ही कारणों से जाता है, या तो ऑक्सीजन अंदर नहीं जा रही या कार्बन डाइऑक्साइड बाहर नहीं आ रही, यानी ऑक्सीजनेशन और वेंटिलेशन। इसका इलाज भी दो सेट ऑफ बटन से हो जाता है। एक सेट को हम कहेंगे ऑक्सीजनेशन के बटन और दूसरे कार्बन डाइऑक्साइड के बटन। ऑक्सीजनेशन के बटन हैं FiO2 और पीप। यदि ABG में या सैचुरेशन कम आ रहे हैं आपके, तो या तो आप FiO2 बढ़ा सकते हो या आप पीप बढ़ा सकते हो। इन्हीं दोनों चीज़ों से काम हो जाएगा। यदि CO2 ज़्यादा आ रही है तो दो बटन्स हैं, एक है टाइडल वॉल्यूम और एक रेस्पिरेटरी रेट। यदि CO2 को आपको कम करना है तो या तो आप टाइडल वॉल्यूम बढ़ाओगे या रेस्पिरेटरी रेट बढ़ाओगे। अगर ये कंटेंट अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को फॉलो करके रख लो।